अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। दोस्तों ये एक मेरा ब्रीडर पेयर है, मुर्गी मियाँ वाली क्रॉस है और मुर्गा प्योर पाकिस्तानी है। इसमें किसी शामू वगैरह का कोई क्रॉस नहीं है। तो मुर्गी ने अभी उतारे थे अंडे, दोबारा अंडों पे आ गई है। तो अंडे तो हम मुर्गी के नीचे नहीं रखेंगे, मशीन में रखेंगे, लेकिन अब ये क्रॉस हो रही थी तो मैंने कहा ठीक है, सोचा कि इसको लगा देते हैं मुर्गे के साथ। इनको भी दोस्तों जैसे चूज़ों की ग्रोथ के लिए चीज़ें डाल रहा हूँ, इनको भी यही भीगी हुई रोटी, ORS वाला पानी, सब्ज़ा वगैरह, गर्मी है ना, इसी वजह से ये चीज़ें चल रही हैं। तो साथ के साथ इनको प्याज वगैरह का इस्तेमाल भी करवा रहा हूँ। प्याज हो गया, लहसुन हो गया, ये चीज़ें सारी लाजमी इस्तेमाल करवाता हूँ इनको। इसके अलावा इनको जो चूज़ों को मैं और तोतों को अंडे वगैरह इस्तेमाल करवाता हूँ, तो उसके लिए मैंने दोस्तों देसी मुर्गियाँ रखी हुई हैं। उसकी वीडियो एक तो मैंने लगाई है अपने चैनल पर और दूसरी भी इंशाल्लाह लगाऊंगा। उनका रखने का मकसद भी सिर्फ इन लोगों को, तो दोस्तों को यही बताना है कि आप अपने बर्ड्स में जो अंडे का इस्तेमाल है वो कोशिश करें देसी का ही करें, तो देसी अंडे का रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा रह जाता है, चूज़ों में भी, मुर्गियों में भी, परिंदों में भी। और अंडा इनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। जिस तरह आज का मौसम चल रहा है, आजकल गर्मियों का मौसम चल रहा है, ये जो प्याज वगैरह है, प्याज भी इनको गर्मी से भी बचाता है, बीमारी से भी बचाता है। तो ब्रीडिंग के लिए यही है कि आजकल जिस तरह मौसम चल रहा है, तो आप चने वगैरह भिगो रखें काले, वो काले चने का इस्तेमाल करें, या 8-10 दाने मुर्गी मुर्गा को 5 से 6 घंटे भिगे हुए बादाम हो वो छील कर दें, बेस्ट है इनके लिए, ताकि ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल इनके लिए ज़्यादा सूदमंद रहेगा। तरबूज का इस्तेमाल भी लाजमी करवाएं, तरबूज भी ये बड़ा शौक़ से खाते हैं। जब इनको तरबूज डालूँगा तो इंशाल्लाह वो वीडियो लाजमी लगाऊंगा मैं, आप देखेंगे इंशाल्लाह। बकाया ये जोड़ा आपके सामने है, इस पे कमेंट्स आपने लाजमी करना है। अगर इसमें कोई कमी कोताही हो तो लाजमी आप बताएंगे, और इसको मज़ीद ताकि रहनुमाई भी मिल सके। ठीक है दोस्तों, अल्लाह निगहबान, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।